तो आज क्या एकदम मस्त टेस्टी वाला जबरदस्ती राजमा का रेसिपी बना दे। भैया जबरदस्ती नहीं, जबरदस्त। ये दोनों एक ही है। नहीं भैया, अरे अलग। तू बाजू हट पहले तू। तो देखो सबसे पहले 3 चम्मच सरसों के तेल में इसे जीरा डाल के सब मस्त पटाखा फोड़ने का, तड़ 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 तड़। फिर इसमें 2 तेज पत्ता, 2 सूखी लाल मिर्च और थोड़ा बहुत हींग डालने का, और 1 कप टुकड़े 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 टुकड़ा प्याज डालने का, और अच्छे से भुनने का कम से कम 8 से 10 मिनट जैसा। फिर इसमें क्या है, अदरक लहसुन और मिर्च का पेस्ट डालने का 2 चम्मच जैसा, और अच्छे से इसको भी थोड़ा भुनने का। फिर इसमें टमाटो का प्यूरी डालने का 1.5 कप जैसे डालने का, और 1 टमाटर टुकड़ा करके भी डालने का। फिर मसाले में क्या है, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, और मेन मसाले में राजमा मसाला और गरम मसाला 1-1 चम्मच डालने का। और हाँ, नमक भूलने का नहीं, टमाटर के बाद नमक बहुत जरूरी है। इसको क्या है, अच्छे से